अस्सलाम वालेकुम क्लास, होप यू आर ऑल डूइंग वेल। तो फिज़िक्स का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। फिज़िक्स में आज हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है यूजेस ऑफ अल्ट्रासाउंड। डायरी हमारी पेज नंबर 31 से 32 है। लास्ट लॉन्ग टॉपिक को टाइम कवर करेंगे। तो हमारा टॉपिक यूजेस ऑफ अल्ट्रासाउंड है। यहाँ पे हमें इसके यूजेस नज़र आ रहे हैं। फर्स्ट यूजेस इसका यही है कि अल्ट्रासाउंड वो साउंड्स होती हैं जो ना जिनकी कल हमने ऑडियोबल फ्रिक्वेंसी रेंज को देखा था। हम 20 से 20,000 हर्ट्ज़ तक की फ्रिक्वेंसी को सुन सकते हैं। तो 20,000 से ज़्यादा की जो फ्रिक्वेंसी वाली साउंड्स होती हैं उन्हें हम अल्ट्रासाउंड कहते हैं। जैसे कि हम ये फर्स्ट पॉइंट पे देख सकते हैं। तो ये फर्स्ट पॉइंट जो है हमारा ये बता रहा है हमें कि अल्ट्रासाउंड की एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा होती है। और ये एनर्जी कैसे फाइंड कर सकते हैं, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होने की वजह से। और दूसरी बात हम ये दे सकते हैं जब फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी तो उसमें हमारे पास स्पीड भी ज़्यादा होगी। यहाँ पे फर्स्ट फार्मूला मौजूद है हमारे पास, वी इज़ इक्वल्स टू एफ लैम्डा। वी इज़ इक्वल्स टू एफ लैम्डा से हमें ये पता चल जाता है कि फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होने की वजह से उसकी स्पीड ज़्यादा होगी। वेवलेंथ कम होगी तो उसको बहुत सी जगह पे हम यूज़ कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट देखिए, ज़रा अल्ट्रासोनिक वेव्स आर यूटिलाइज्ड में। अच्छा, मेडिकल और टेक्निकल में इसके बहुत से यूजेस होते हैं। फर्स्ट में मेडिकल फील्ड में हम अल्ट्रासाउंड्स को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। तो मेडिकल फील्ड में बहुत सी जो डिसीज़ेज़ होती हैं उसकी डायग्नोसिस में यूज़ करते हैं। ह्यूमन और डायग्नोसिस में कैसे करते हैं, अल्ट्रासाउंड जब करवाई जाती है, साइड पे डायग्राम में भी मौजूद है। अल्ट्रासाउंड्स में क्या होता है कि ये साउंड्स 20,000 फ्रिक्वेंसी से ज़्यादा की साउंड्स हैं। इनको बॉडी ऑर्गन्स पे ट्रांसमीटर के ज़रिए ट्रांसमिट करवाया जाता है। तो ये डिफरेंट ऑर्गन से रिफ्लेक्ट हो जाती है। और फिर जो रिफ्लेक्शन वेव होती है ना उसको हम एम्पलीफाई करके स्क्रीन पे देखते हैं और हमें वो इमेज मिल जाती है जिस ऑर्गन से वो टकरा के आई हुई होती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर आपके जो सेल्स या टिश्यूज़ या कोई भी वो है ना हमारे पास स्टमक वगैरह, तो उस पर इसको रिफ्लेक्ट उसको ट्रांसमिट करवाया जाता है। तो ये रिफ्लेक्ट होके रिफ्लेक्ट बैक होंगी तो हम उनको एम्पलीफाई करके उसकी इमेज बनाते हैं। उसके बाद थर्ड पॉइंट देखेंगे कि इसको ब्लड क्लॉट्स यानी जो बर्फ़ के वो लूथड़े से बन जाते हैं उनको ब्रेक डाउन करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। थायराइड ग्लैंड वगैरह को उसकी पिक्चर हासिल करने के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देखिए, ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है सोनार। सोनार क्या होता है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग सिस्टम। इसमें क्या करते हैं, साइड पे डायग्राम बनी हुई है हमारे पास। इस डायग्राम को ज़रा ध्यान से देखिए। इससे हम किसी भी समंदर वगैरह की डेप्थ और उसकी अंडर वाटर जितनी भी चीज़ें वगैरह पाई जाती हैं उन सब का पता लगाने के लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, ये शिप से क्या किया है, ट्रांसमीटर और रिसीवर लगे हुए हैं इसकी बॉटम साइड पे। तो ट्रांसमीटर के ज़रिए वो अल्ट्रासाउंड वाटर में भेजी जाती हैं। चूँकि ये बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी, हाई स्पीड, हाई फ्रिक्वेंसी की होती हैं तो ये बगैर किसी डिस्टर्बेंस के और स्टॉप के ये सीधा डेप्थ तक जाती हैं। वहाँ से रिफ्लेक्ट बैक होती है और ट्रांसमीटर इसको डिटेक्ट करता है। पहली बात तो हमें इसका टाइम पता चल जाता है कि ये कितने टाइम में यहाँ तक रिसीव हुई हैं। और उसकी बेस पे v इक्वल्स टू एस मल्टीप्लाई टी पता चल गया। और v हमें पता होती है हमने किस स्पीड से भेजी और s को हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो और बहुत डेप्थ, सी डेप्थ वगैरह फाइंड आउट करने के लिए हम सोनार को यूज़ करते हैं। यहाँ पे भी बताया हुआ आप लोगों को कि टाइम लैप्स को हम कंट्रोल कर लेते हैं और जितनी वो साउंड हमारी गई है, जितना टाइम इनको लगा उस टाइम को टाइम लैप्स हमारे पास होते हैं। और स्पीड हमें पता होती है जिससे आपने उसको ट्रांसमिट करवाया। दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे हम एस निकाल सकते हैं जो कि हमारा डिस्टेंस होता है। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारे पास अगला है सोनार रेंजिंग इज़ ऑल्सो यूज टू सी द शेप ऑफ द साइज ऑफ ऑब्जेक्ट। अब जो साइज़ यानी समंदर के अंदर आपके पास जब आपने सोनार का मेथड यूज़ कर रहे हो, नीचे गए अंडर वाटर गए हैं, तो डिफरेंट चीज़ों से रिफ्लेक्शन भी डिफरेंट तरह की होगी। तो जैसे शेप होगी उस तरह से तो हम समंदर के नीचे पाए जाने वाली चीज़ों का भी पता लगा सकते हैं। उसके बाद इसका अगला देखेंगे, नेक्स्ट हमें बता रहे कि जो हमारे बड़े बड़े जहाज़, ऑटोमोबाइल्स होते हैं, बड़ी मशीनरी होती है, उसमें डिफेक्टिव पार्ट को पता करने के लिए भी हम ये अपनी अल्ट्रासाउंड्स को यूज़ करते हैं। ये क्या करती हैं, इनको जब फॉल करवाया जाता है तो जो डिफेक्टिव पार्ट होता है, जो ख़राब हिस्सा होता है, वहाँ से रिफ्लेक्शन की अमाउंट डिफरेंट होती है नॉर्मल बॉडी से। तो हमें आइडिया हो जाता है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ क्रैकिंग मौजूद है, कुछ ना कुछ जो हमारे पास टेयर पार्ट्स हैं वो मौजूद हैं। तो ये अल्ट्रासाउंड को हम इसके लिए भी यूज़ करते हैं। और लास्ट वन देखें, जो अल्ट्रासाउंड है उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है तो इसको हम जर्म्स वगैरह, बैक्टीरिया वगैरह को किल करने और डिस्ट्रॉय करने के लिए भी हम यूज़ करते हैं। तो क्लास, ये था हमारा आज का टॉपिक। हमारी डायरी थी पेज नंबर 31 से 32। होप्स हो कि आपको समझ आया। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हो। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।